السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. وعن سلمان رضي الله تعالى عنه قال لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول أو أن نستنجي باليمين أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار أو أن نستنجي برجيع أو عظم رواه مسلم. بلوغ المرام من أدلة الأحكام کی حدیث نمبر 84 ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. حدیث کے راوی مشہور صحابی سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، بڑے مشہور صحابی ہیں. ان کی کنیت ابو عبداللہ ہے. یہ اصل میں فارس کے تھے اور وہاں کے لوگ آگ کی پوجا کرتے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کو وہاں کے شرک اور کفر اور گمراہی سے بچایا اور ان کو اسلام کی توفیق دی. حق کی تلاش میں بالکل شروع ہی سے سرگردہ تھے. شروع میں گھر سے نکلے نصرانی بن گئے، پھر اس کے بعد کئی پادریوں سے انہوں نے ملاقات کی اور ان کے یہاں علم سیکھا، ان کی خدمت کی، لیکن بہرحال ان کو حق حاصل نہیں ہوا، ہدایت نہیں ملی. اسی حق کی تلاش میں وہ لگے تھے. پھر وہ وہاں سے مدینہ کی طرف منتقل ہوئے. مدینہ میں جیسے آئے، یہ وہ زمانہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تھے، یعنی بالکل شروع دور کی بات ہے. مدنی زندگی کی شروعات میں سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، اور پھر ان کے اسلام لانے کے واقعات کی تفصیلات میں نہ جاتے ہوئے مختصر طور پر انہوں نے اسلام قبول کیا، اور پھر وہ مدینہ کے اندر رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اور معیت میں اور آپ کی صحبت میں مدینہ میں زندگی گزارتے رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ان کے حق میں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام ان سے کتنی محبت کرتے تھے، کتنا لگاؤ آپ کا تھا. آپ کہتے تھے کہ سلمان ہمارے اہل بیت میں سے ہیں. سلمان الخیر ان کا لقب تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو مدائن کا والی مقرر کیا، یعنی وہاں کا ذمہ دار بنایا. محنت و مزدوری کر کے جو کچھ کماتے اسے راہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم، تجربہ، ایکسپیرینس کافی زیادہ تھا. دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خندق کے موقع پر جو صحابہ اکرام سے مشورہ لیا تھا، تو حضرت سلمان فارسی کا مشورہ تھا کہ ہم مدینہ سے باہر نہ نکلیں، مدینہ ہی اپنے گھروں میں رہیں، اور مدینہ کے جتنے راستے ہیں ان راستوں کو پیک کر دیا جائے، خندق کھود دی جائے. اس مشورے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پسند کیا اور پھر اسی پر عمل کیا. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن 32 ہجری کو وفات پائے. ان کی عمر تقریباً 250 یا 350 تھی، یعنی صحابہ اکرام میں سب سے زیادہ عمر دراز، یعنی لمبی عمر پانے والے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. 350 یا 250 سال دنیا میں رہے، اور آخری دور میں یعنی انہوں نے اسلام قبول کیا تو 32 سال گویا کہ اسلام کی حالت میں ان کی زندگی گزری ہے. بقیہ اس سے پہلے کی جو ان کی عمر ہے، ان کی زندگی ہے، وہ اسلام کے علاوہ پر ہے. یہاں پر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت پڑھی گئی ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ لقد نہانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
ان نستقبل القبلة بغائط او بول او ان نستنجي باليمين او ان نستنجي باقل من ثلاثة احجار او ان نستنجي برجيع او بعظم نهانا لقد نهانا لقد كما نهوغا يقينا بلا شبهة نهانا हमें मना किया, नहाना का माना होगा हमें मना किया, हमें रोका। नहा या नहा की माना होता है रोकना। नहाना हमें मना किया, हमें रोका। रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लकद नहाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनन हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। किस बात से मना किया? अन नस्तक़बिल अल-क़िबला बिग़ाइत औ बौल। अन नस्तक़बिल इसका माना हो कि हम रुख करें, हम चेहरा करें। अन नस्तक़बिल कि हम चेहरा करें, रुख करें। अल-क़िबला, क़िबला यानी काबा, चूँकि हम काबा ही की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते हैं, उसी की तरफ मुतवज्जा होते हैं, वो हमारा क़िबला है। तो ऐसे ही पेशाब पाखाना करने में ये मना किया गया है कि जब आदमी क़ज़ा हाजत के लिए जाए तो उसका चेहरा काबा की तरफ हो, यानी उसका सामने वाला हिस्सा कहाँ हो, क़िबला की तरफ हो, ये मना है। अन नस्तक़बिल अल-क़िबला कि हम क़िबले का इस्तिक़बाल करें, क़िबले की तरफ रुख करें, चेहरा करें। बिग़ाइत, ग़ाइत माने पखाना करना। औ बौलिन, बौल माने पेशाब। पेशाब पखाने के वक्त हम अपना चेहरा क़िबला की तरफ करें, इससे अल्लाह के रसूल ने हमें मना फरमाया। لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल ने हमें मना फरमाया है। अन नस्तक़बिल अल-क़िबला कि हम अपना चेहरा क़िबला की तरफ करें, चेहरा क़िबला की तरफ रखें। بغائط पाखाना के वक्त, او بول या पेशाब के वक्त, यानी क़ज़ाए हाजत के वक्त हम चेहरा काबा की तरफ करें, ये मना है, इसे मना किया गया है। او ان نستنجي باليمين, इस्तंजा यस्तंजी इस्तिंजा, इसका माना होता है क़ज़ाए हाजत के बाद गंदगी को धुलना, साफ़ करना। औ अन नस्तंजिया ये कि हम इस्तिंजा करें, यानी धुलें, गंदगी को साफ करें, पानी से धुलें। बिल यमीन दाहिने हाथ से, ये भी मना है, यानी जब पेशाब पाखाना कर लिए तो अब शर्मगाह को साफ़ करना है, पानी से धुलना है, तो हम बाएं हाथ का इस्तेमाल करेंगे। दाएं हाथ के इस्तेमाल करने से मना किया गया, उसी को यहाँ हदीस में कहा गया कि वो औ अन नस्तंजिया बिल यमीन, ये कि हम दाएं हाथ से इस्तिंजा करें, यानी गंदगी को साफ करें, पानी से धुलें, यानी ये मना है। औ अन नस्तंजिया बिअक़ल मिन थलाथती अहजार, औ अन नस्तंजी ये या ये कि हम, औ माने या, औ अन नस्तंजी या हम इस्तिंजा करें, यानी साफ करें। बे अक़ल मिन थलाथती अहजार, तीन पत्थरों से कम। अक़ल, अक़ल माने सबसे कम, अक़ल माने कम, कलील से है, कलील माने कम, अक़ल माने कम। बे अक़ल मिन थलाथती अहजार, सलासा माने तीन, हजर की जमा अहजार माने पत्थर, स्टोन। औ अन नस्तंजिया बे अक़ल मिन थलाथती अहजार, या ये कि हम तीन पत्थर से कम में इस्तिंजा करें, यानी जब आदमी को पानी ना मिले और आदमी को अपनी ज़रूरत पूरी करनी है, क़ज़ा हाजत करना है, तो शरीयत में ये आसानी दी गई है कि वो पानी की जगह, यानी पानी नहीं है तो वो पत्थर मिट्टी ढेले से वो गंदगी साफ़ कर ले। उसके साफ़ करने का तरीक़ा यही होगा
कि तीन पत्थर लें और गंदगी को साफ कर लें, और अगर ज़रूरत और महसूस हो रही कि मतलब और सफाई होनी चाहिए तो बढ़ा लें, तीन की जगह पे पांच कर लें, सात कर लें। तो पत्थर इस्तेमाल करने की तालीम दी गई है, कब? जब पानी ना मिले। उसकी मिसाल ऐसी ही जैसे आदमी को वज़ू बनाना है और वज़ू बनाने के लिए पानी नहीं है तो हम क्या करते हैं, पाक मिट्टी पर ज़मीन पर हाथ मार करके तैमुम करते हैं। ठीक इसी तरीके से अगर कदाए हाजत के बाद जो पानी इस्तेमाल करने के लिए, सफाई के लिए पानी इस्तेमाल किया जाता है और पानी ना मिले, तो गंदगी की सफाई के लिए, शर्मगाह को धुलने के लिए, साफ रखने के लिए शरीयत ने पत्थर मिट्टी ढेले का इस्तेमाल करने का हुक्म दिया है। और उसकी तादाद कितनी बताई है, तीन पत्थर से हम इस्तिंजा करें, यानी पेशाब पखाना करने के बाद सफाई तीन पत्थरों से करें, उससे कम पत्थर में नहीं, क्योंकि तीन से कम पत्थरों में सफाई अच्छी तरीके से नहीं हो सकती है। और तीन पत्थर का भी इस्तेमाल करेंगे तो सफाई अच्छी तरह हो जाती है, और अगर उसके बाद भी अगर ज़रूरत महसूस होती यानी गंदगी बाकी है और साफ करना है तो उससे ज़्यादा भी पत्थर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ताकदत का इस्तेमाल करना मसनून है, यानी तीन पाँच सात नौ वगैरह। او ان نستنجي برجيع او عظم یا ہم استنجا کریں او ان نستنجي یا ہم استنجا کریں استنجا یستنجی یعنی استنجا کرنا صفائی کرنا برجيع بمعنی سے اور رجيع معنی لید گوبر یعنی جو جانوروں کا پاخانہ ہوتا ہے اس کو عربی میں رجيع کہتے ہیں رجيع لید گوبر जानवर का फजला पाखाना औ अज़्मिन औ माने या अज़्म माने हड्डी हड्डी तो मारूफ है औ अन नस्तंजिया बिरजीइन औ अज़्मिन हमें इस बात से भी मना किया है कि हम लीद गोबर से सफाई करें या हड्डी से सफाई करें इस्तिंजा करें ये भी मना है। हड्डी चूंकि चिकनी होती है उसे सफाई हो नहीं पाती है, और दूसरा है कि अगर इस्तेमाल करते भी हैं तो ये हमारे लिए नुकसानदेह, हमारे लिए क्या है नुकसानदेह, कि हड्डी का कोई कोना अगर उस हसास जगह पर लग जाए तो जख्म आ सकता है, कट सकता है। तीसरी वजह ये है, पहली वजह यह कि ये हड्डी क्या है इससे सफाई होती नहीं, चिकनी होती है। दूसरी वजह यह है कि अगर हड्डी इस्तेमाल करेंगे तो ये हमको नुकसान लग सकता है, नुकसान पहुंच सकता है, जख्म आ सकता है। तीसरी जो वजह है वो ये कि हड्डी जो है ये जो हम गोश्त खा करके हड्डी वाला बाहर फेंकते हैं, अल्लाह तबारक व तआला इसमें गोश्त पैदा कर देता है और ये जिन्नातों की ग़िज़ा है, जिन्नातों की क्या है ग़िज़ा है। तो हम उस हड्डी को इस्तेमाल करें तो जिन्नातों को तकलीफ़ होगी, और तकलीफ की बात है ये कि किसी की रोज़ी पर किसी के खाने को हम ख़राब करें तो बहरहाल ये तो अच्छी बात नहीं है। देखो हमारी शरीयत में कितनी कितनी वाज़े और कितनी जामे तालीम है कि वो मखलूक जो जिन्नात जो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको आग से बनाया है वो भी एक मखलूक है, उनको भी हमारी तरह खाने पीने की ज़रूरत है, हम उस मखलूक को तकलीफ़ नहीं पहुँचा सकते, उनकी जो खुराक है उनको हम ख़राब नहीं कर सकते, उनको नुकसान नहीं पहुंचा सकते, उनको तकलीफ़ नहीं दे सकते। सोचिए हमारी शरीयत में कितनी जामे और ठोस तालीम है, कितनी रहमत हमारी शरीयत में कि वो मखलूक जो हम की हमारी निगाहों से ओझल है, जिनको हम देख नहीं सकते, उनको भी तकलीफ़ पहुँचाने से मना किया गया। तो वो मखलूक जो हमारी निगाहों के सामने हो, हमारे पास हो, हमारे सामने हो, हमारे आस पास हो, हमारे करीबी लोग हो, उनको तकलीफ़ पहुंचाना कितना बड़ा जुर्म हो सकता है, कितना कितनी गलत बात हो सकती है। तो बहरहाल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि हम इस्तिंजा करें बेरजीइन हड्डी से औ बेरजीइन लीद से, रजीक माने लीद गोबर, औ अज़्मिन या हड्डी से, रजीक माने लीद गोबर। लीद गोबर से जो इस्तिंजा करने से मना किया गया है चूँकि वो फी नफ्सी क्या है गंदी चीज़ है, और गंदी चीज़ से गंदगी साफ़ होगी नहीं,
गंदगी चीज से, गंदी चीज से गंदगी साफ नहीं हो सकती है। तो अगर हम गंदगी को और वहां पे लगाएंगे तो और गंदा हो जाएगा। तो गंदगी से मना किया गया कि लीद गोबर से हम इस्तिंजा करें, ये मना है। दूसरी वजह ये कि गंदगी, ये जो लीद गोबर है, जो जानवरों की जो मेघनी है, जो फुजला है, ये उनके जिन्नातों के जानवर का, जानवर की गिजा है। तो अब उनके जानवरों को तकलीफ होगी, उनके जानवरों की रोजी खराब होगी। बहरहाल औ अनस्तन जी बे रजीर, हम इस्तिंजा करें लीद से औ आजमिन या हड्डी से, औ आजमिन या हड्डी से। अजमने हड्डी, रजी माने लीद गोबर, तो दोनों से मना है। लीद से भी मना है और हड्डी से भी मना किया गया है। वली सबअती मिन हदीसी अबी अय्यूब, ये ऊपर की जो रवायत अभी गुजरी है ये अबू दाऊद की है, सही मुस्लिम की है, रवाह मुस्लिम, इमाम मुस्लिम ने जिक्र किया है, बयान किया है। उसके बाद कहते हैं वली सबअती मिन हदीसी अबी अय्यूब, सबा से मुराद क्या है, सातो अइमा, यानी कुतुब सित्ता के मुहद्दिसीन और इमाम अहमद, इमाम अहमद, इमाम बुखारी, इमाम तिर्मिजी, इमाम नसई, इमाम इमाजा, इमाम तिर्मिजी, इमाम अबू दाऊद, ये सात जो मुहद्दिसीन हैं, इन सब लोगों ने बयान किया है किससे, मिन हदीसी अबी अय्यूब अल अंसारी, अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वास्ते से। क्या है हदीस, ला तस्तक़बिलुल क़िबलत बिग़ायतिन अव बौलिन, कि पेशाब पाखाना करते वक्त तुम क़िबले का इस्तक़बाल ना करो, यानी क़िबले की तरफ रुख करके, चेहरा करके पेशाब पाखाना मत करो। ला तस्तक़बिलु, इस्तक़बाल ना करो, अल-क़िबलता, क़िबले का, बिग़ायतिन, पाखाना के वक्त, अव बौलिन, या पेशाब के वक्त, यानी पेशाब पाखाने के वक्त क़िबले का रुख नहीं किया जाएगा, यानी न तो पीठ किया जाएगा न तो पेट किया जाएगा, दोनों मना है। वला तस्तदबिरूहा, उसी को आगे कहा, वला तस्तदबिरूहा, और ना पीठ करो उसकी तरफ, वला तस्तदबिरूहा, और ना उसकी तरफ पीठ करो। इस तदबरा या तदबिर इस्तिदबार के माने होता है पीछे होना, यानी बैक साइड जो मतलब पीठ होती है उसकी तरफ रुख करना। तो वला तस्तदबिरूहा, और किबला की तरफ पीठ ना करो, न तो पेट करना जायज़ है न पीठ करना जायज़ है, न चेहरा करना जायज़ है और न पिछला हिस्सा किबला की तरफ कर सकते, दोनों मना है। वलाकिन शर्रिकू और गर्रिबू, वलाकिन शर्रिकू औ गर्रबू, औ गर्रिबू, लेकिन तुम मशरिक की तरफ कर लिया करो, औ गर्रिबू, या मगरिब की तरफ कर लिया करो, यानी ये पीठ और पेट अगर करना हो तो किसकी तरफ, शर्रिकू, शर्रका युशर्रिकू तशरीक के माने होता है मशरिक की तरफ चेहरा करना, मशरिक की तरफ रुख करना। वलाकिन शर्रिकू, लेकिन तुम मशरिक की तरफ, यानी जिधर से सूरज निकलता है उसकी तरफ रुख करो। औ गर्रिबू, गर्रिबू का माना होता है या तो मगरिब की तरफ रुख करो, यानी जहाँ पे सूरज डूबता है। ये हुक्म जो है अहले मदीना के लिए, किसके लिए है, अहले मदीना के लिए, चूँकि उनका क़िबला क्या है, जुनूब की तरफ पड़ता है। जो मदीना गए हों जानते होंगे कि मदीना वाले किधर चेहरा करते हैं नमाज में, मगरिब की तरफ, ये जुनूब की तरफ। और हम इंडिया वाले या पाकिस्तान वाले जो बर सगीर वाले हैं, ये लोग जब नमाज पढ़ते तो उनका चेहरा कहाँ होता है, मगरिब की तरफ होता है। तो ये हदीस इंडिया वालों के लिए नहीं है, ये हदीस उन लोगों के लिए है जिनका क़िबला मशरिक़ व मगरिब नहीं पड़ता है, बल्कि उनका क़िबला किधर है, या तो जुनूब की तरफ है या शिमाल की तरफ है। तो ऐसे लोग मशरिक़ व मगरिब की तरफ पीठ पेट करके पेशाब पाखाना करेंगे, जैसे मदीना वाले पाखाना करेंगे, पेशाब करेंगे, तो उनका चेहरा या तो मशरिक की तरफ होगा या तो मगरिब की तरफ होगा। क्यों ऐसा है, इसलिए कि उनका क़िबला उस तरफ नहीं पड़ता है। लेकिन हम इंडिया वाले या जो बर्रे सगीर वगैरह के इलाके के हैं, हमारे अतराफ में हमारे ममालिक से जो मिले हुए हैं, तो वो क़िबला उनका मगरिब की तरफ है, यानी जिधर सूरज डूबता है। तो ये लोग पेशाब पाखाना जब करेंगे तो इनका चेहरा न मशरिक की तरफ होगा न मगरिब की तरफ होगा, बल्कि इनको उत्तर दक्षिण यानी जुनूब या शुमाल की तरफ रुख करना होगा। तो यहाँ पे जो हदीस अबू अय्यूब अंसारी की, उसका मतलब आम नहीं है, बल्कि ये इसका मतलब खास है। और ये खास किसके लिए है, जिनका क़िबला मशरिक़ व मगरिब नहीं पड़ता है, वो तमाम ममालिक इसमें दाखिल हो गए जिनका क़िबला जुनूब की तरफ है या शुमाल की तरफ है। और जिनका क़िबला जुनूब की तरफ शुमाल की तरफ नहीं है, उनका क़िबला मशरिक़ या मगरिब की तरफ है, तो वो इस हदीस पर अमल नहीं करेंगे, क्योंकि असल क्या है, क़िबले का एहतराम है। पेशाब पाखाना करते वक्त क़िबले की तरफ चेहरा करना या पीठ करना, दोनों तरीका क्या है,
जायज नहीं है। हदीस का तर्जमा फिर देखिए। हजरत सलमान अल फारसी रदी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत बयान करते हैं कि लकद नहाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि यकीनन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मना किया है, अन नस्तक़बिल अल क़िबलत बिग़ाइतिन, ये कि हम क़िबला का इस्तक़बाल करें, क़िबले की तरफ चेहरा करें, बिग़ाइतिन पाखाना के वक्त, औ बौलिन या पेशाब के वक्त, औ अन नस्तंजिय बिल यमीन, या हम दाएँ हाथ से इस्तिंजा करें, दाएँ हाथ से इस्तिंजा करें, इससे भी मना किया गया है। क्यों मना किया गया? क्योंकि दाया हाथ ये मुअज़्ज़ज़ है, मोहतरम है, इसे हम खाते हैं, और जो बायां हाथ है ये गंदगी और गंदगी की सफाई के लिए है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहा औ अन नस्तंजिय बिअक़ल्ल मिन थलाथति अहजारिन, ये कि हम तीन पत्थरों से कम में इस्तिंजा करें यानी सफाई करें, इससे भी आपने हमें मना फरमाया, हमें मना किया है। औ अन नस्तंजिय बिरजीर, या हम लीद से इस्तिंजा करें, लीद गोबर जानवर के पाखाना से अपने अपनी शर्मगाह को साफ करें, इससे भी हमें मना किया है। औ अज़्मिन, या हड्डी से हम साफ करें, इससे भी हमें मना फरमाया है। रवाहु मुस्लिम, इमाम मुस्लिम ने इसको बयान किया है। वलिस्सबअति मिन हदीस अबी अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु, और अइम्मा सबअ ने अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु की तुरुख से यह हदीस बयान की है कि ला तस्तक़बिलुल क़िबलत बिग़ाइतिन औ बौलिन, कि पेशाब पखाना करते वक्त क़िबले की तरफ चेहरा मत करो। ला तस्तक़बिलुल क़िबला, क़िबले की तरफ चेहरा मत करो, क्योंकि क़िबला मुअज़्ज़ज़ है, उसकी इज्जत होनी चाहिए, उसकी तकरीम होनी चाहिए, उसकी तरफ पेशाब करते वक्त या पाखाना करते वक्त चेहरा नहीं करना है। वला तस्तदबिरूहा, और ना उसकी तरफ पीठ करो, यानी दोनों मना है, ना तो हम अगली शर्मगाह कर सकते हैं, ना पिछली शर्मगाह क़िबले की तरफ कर सकते हैं, ना पेट कर सकते हैं, ना पीठ कर सकते हैं। वलाकिन शर्रिकु अव गर्रिबु, लेकिन तुम मशरिक की तरफ कर लिया करो, अव गर्रिबु, या मगरिब की तरफ कर लिया करो। यानी इस हदीस का मतलब क्या है, ये उन लोगों के लिए ख़ास है जिनका क़िबला मशरिक और मगरिब नहीं पड़ता है। तो जिनका क़िबला मशरिक और मगरिब नहीं है, तो वो लोग क़ज़ा हाजत के लिए मशरिक और मगरिब की तरफ रुख कर सकते हैं। जिनका चेहरा, जिनका क़िबला मशरिक और मगरिब की तरफ, जैसे इंडिया वाले का, तो ये लोग इंडिया वाले मशरिक और मगरिब की तरफ पेशाब पाखाना नहीं कर सकते हैं, बल्कि ये शुमाल की तरफ बैठेंगे या जुनूब की तरफ बैठेंगे। इस हदीस से जो बातें मालूम हुई, नंबर एक, दीन सीखने सिखाने में शर्म नहीं करना चाहिए, नहीं शर्माना चाहिए। दीन सीखना हो या सिखाना हो, दोनों में कभी शर्माना नहीं चाहिए। इस हदीस का अगर आप पस मंज़र देखें, यानी जो हदीस अभी आपके सामने पढ़ी गई है, उसका एक पस मंज़र है। पस मंज़र ये है कि हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह तआला अन्हु को किसी ने कहा कि तुम्हारे नबी ऐसे हैं कि जो हर चीज़ तालीम देते हैं, हत्ता कि यहाँ तक कि पेशाब पखाने की भी तालीम देते हैं। हज़रत सलमान फ़ारसी ने फ़ख्र से कहा, जी हाँ, हमारी शरीयत में हमारे नबी ने हमें हर चीज़ का तरीक़ा बताया, पेशाब करने का, पखाना करने का, हर चीज़ का तरीक़ा। ये तो हमारी सआदत है कि हम दीन पर अमल कर रहे हैं। तो इस दीन की तालीम को या दीन सीखने को या सिखाने को कभी ऐब या शर्म महसूस नहीं करना चाहिए। दूसरी बात ये मालूम है कि हमारी शरीयत मुकम्मल है। हमारी शरीयत क्या है? मुकम्मल है। इसमें हर चीज़ की मुकम्मल रहनुमाई है। हमारी शरीयत ने कहीं हमको बेसहारा नहीं छोड़ा है कि हमें हम क्या करें। हर जगह, हर चीज़ में, हर मामले में शरीयत ने मुकम्मल रहनुमाई की है, चाहे शादी हो, ब्याह हो, निकाह हो, तलाक हो, खोला हो, मरना हो, जीना हो, इस दुनिया की बात हो, या माँ के पेट में हो उसकी बात हो, या मरने के बाद की ज़िंदगी है उसकी बात हो, हर जगह एक आदमी को जिस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है या जो हमारी ज़रूरत है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकम्मल रहनुमाई की है। तो हमारी शरीयत मुकम्मल है, ये हमारे लिए बहुत शर्फ की बात है। तीसरी बात ये मालूम है कि क़िबले का एहतराम होना चाहिए, यानी क़िबले की तरफ पेशाब करना, पाखाना करना, ये मना है, यानी क़िबले का एहतराम होना चाहिए। चौथी बात ये मालूम है कि पेशाब पाखाना के वक्त चेहरा या पीठ क़िबला की तरफ रखना हराम है, क़िबले की तरफ रखना क्या है? हराम है। पांचवी बात ये मालूम है कि सूरज चाँद की तरफ रुख करके क़ज़ा हाजत कर सकते हैं। जैसे कि मदीना वाले जब पेशाब पाखाना करते हैं, तो या तो उनका चेहरा मशरिक़ की तरफ होगा या तो मगरिब की तरफ होगा, यानी जिधर सूरज निकलता है या जिधर सूरज डूबता है। तो ये चीज़ मना नहीं है, यानी सूरज निकल रहा हो, डूब रहा हो, उसकी तरफ चेहरा करके पेशाब पाखाना करना, ये मना नहीं है। मना असल है क़िबले की तरफ रुख करना पेशाब पाखाना में, ये मना है। जैसे अहले मदीना, मदीना वाले, यानी मदीना वाले
ये पेशाब पाखाना के वक्त उनका चेहरा कहाँ होगा, मशरिक की तरफ होगा या मगरिब की तरफ होगा। तो मालूम ये हुआ कि सूरज या चाँद की तरफ रुख करके कदाए हाजत करना क्या है, ये जायज़ है। छठी बात ये मालूम हुई कि दाएं हाथ से गंदगी नहीं साफ करना चाहिए, दाएं हाथ से गंदगी नहीं साफ करना चाहिए, बल्कि गंदगी की सफाई के लिए, पाकिजगी के लिए हमें बाएं हाथ का इस्तेमाल करना चाहिए। सातवीं बात मालूम हुई कि दीन में बड़ी आसानी है। क्या है आसानी? कि पानी नहीं मिले तो हमें क्या करना है, तैमुम करना है। पानी ना मिले गंदगी साफ करने के लिए, पेशाब पाखाने की ज़रूरत हाजत है, अब पानी नहीं है तो अब क्या करेंगे, तो अब ये मिट्टी ढेले पत्थर वगैरह का इस्तेमाल करेंगे। तो इससे मालूम है कि हमारे दीन में क्या है, बड़ी आसानी है। आठवीं बात ये मालूम हुई कि जब पानी ना मिले तो तीन पत्थर का इस्तेमाल करना है, पानी अगर ना मिले तो तीन पत्थर का इस्तेमाल करना है, और अगर तीन पत्थर से सफाई ना हो पाए तो उससे जायद भी हम पत्थर इस्तेमाल कर सकते हैं, अलबत्ता ताकदत का ख्याल रखना अच्छी बात है, सुन्नत है। नौवीं बात ये मालूम हुई कि हड्डी या लीद या गोबर से इस्तिंजा करना जायज़ नहीं है, यानी हड्डी या लीद गोबर से इस्तिंजा नहीं कर सकते हैं। तो इसी तरह ये भी बात मालूम हुई कि जो काबिले एहतराम चीज़ें हैं, जैसे खाने वगैरह की चीज़ है, उससे भी इस्तिंजा नहीं कर सकते हैं। दसवीं और आखिरी बातें मालूम हुई कि सफाई का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको और सारे मुसलमानों को नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीय्यिना मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।